दोस्तों आज अब आपको दिखाना चाहेंगे कि आप बेस्ट वीडियो कैसे डाउनलोड कर सकते हो वेबसाइट से, गूगल से। तो पहले आप अपना गूगल खोल लो। उस पर सर्च करो जी और ये पहला आएगा वेबसाइट, इसे क्लिक करना है और आपके सामने पेज खुल के आ जाएगा। और यहाँ पे नीचे आपको दिखाया जाएगा कंटेंट में रिंगटोन से करना है। नहीं ये खुल गया और अब इसमें इधर जाकर ये वॉलपेपर्स कर सकते हैं आप डाउनलोड। ये वॉलपेपर डाउनलोड कर सकता है। मैं ये करता हूँ। डाउनलोड। दोस्तों यहाँ से इस वेबसाइट से वॉलपेपर बहुत अच्छे डाउनलोड होते हैं। और आप इधर जाकर यहाँ से कोई सी रिंगटोन भी डाउनलोड कर सकते हैं। ओके।